ओ नो, ओ नो, ये क्या हो गया गाइस? ओहो, ये तो काऊ है। इसको किसने लटका दिया? इसकी तो टांग बंद की हुई है किसने रस्सी से। ओ वाह, ये देखो डोरेमोन। अरे बाप रे, इसको क्या हो गया? ये भी यहाँ पर लटक रहा है। चलो इनकी मदद करते हैं। इनकी मदद के लिए हमारे पास एक चीज है। वाह, ये देखो। चलो इस रस्सी को काटते हैं। चलो नीचे। वाह, बहुत बढ़िया। अरे बाप रे, ये तो नीचे आ गया। ये काओ रह गया गाइस। चलो काओ, तुम भी नीचे आओ। ये ना हो तुम्हें चोट लग जाए आराम से। ओ वाह, ये भी गिर गया गाइस। चलो इनको सीधा करते हैं। ओ वाह, ये देखो गाइस, ये तो बेबी इनको देख रहे थे। शाबाश बेबी, तुमने हमें बता दिया कि ये इधर लटक रहे हैं। चलो काओ को यहाँ पर रखते हैं और डोरेमोन को यहाँ पर। चलो डोरेमोन, डोल बजाओ। चलो चलो। वाह, बहुत बढ़िया। ओ वाह, ये देखो, ये हेलीकॉप्टर कहाँ पर चला गया। चलो इसको यहाँ से उड़ाते हैं। अरे बाप रे, तुम्हारा यहाँ पर क्या काम? चलो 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 चलो। वाह, बहुत बढ़िया, शाबाश। ये देखो गाइस, ये तो डंपर खाली हो गया। अब इसमें रखते हैं हम इसका को। वाह, चलो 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 डंपर में। बहुत बढ़िया। ये देखो गाइस, ये तो डंपर में आ गया। अब डोरेमोन, ना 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 ना, अरे बाप रे, डोरेमोन को तो नहीं उठाना क्योंकि बेबी इनका डोल देख रहे हैं। वेरी नाइस। चलो काओ, तुमको हम ले जाते हैं यहाँ से। तुम्हारा यहाँ पर क्या काम है? तुम्हें जंगल में ले जाते हैं। चलो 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 चलो, चलते रहो चलते रहो। ओ नो गाइस, यहाँ पर तो रोड बंद है। कुछ तो करना होगा। चलो इसको बाद में देखते हैं। वाह, ये देखो, ये तो बाइक है। अरे बेबी, तुम्हारी बाइक तो तुमसे आगे निकल गई है। चलो बाइक में बैठो। शाबाश। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो, ये तो बेबी ओ नो नो नो, बेबी तो गिर गया। अरे बाप रे, सीधे बैठो। चलो चलो। वाह, ये देखो गाइस, बेबी बाइक में बैठ गया। चलो चलो, बाइक वाले इसको ले जाओ। वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। ये देखो गाइस, काओ तो यहाँ पर डंपर में लोड है। ये देखो यहाँ पर रोड की क्या हालत है। चलो इसको खोलते हैं, कुछ करना होगा। अरे बाप रे, ये हेलीकॉप्टर गलती से यहाँ पर क्यों आ गया? चलो हेलीकॉप्टर, तुम यहाँ से जाओ। चलो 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 चलो, चलते रहो चलते रहो। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। ये देखो गाइस, अब तो रह गया है एक ट्रैक्टर ट्रॉली और ये ट्रैक्टर ने तो व्हीली उठाई हुई है। चलो गाइस, इस ट्रैक्टर ट्रॉली को पहले सीधा करते हैं। चलो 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 चलो। ओ वाह, हमारे पास क्रेन आ गया। अरे बाप रे, तुम किधर से उलट गए? ओ वाह, ये देखो गाइस, ये तो खुद ब खुद ही सीधा हो गया। चलो क्रेन, हमारी मदद करो। ये देखो, इस ट्रैक्टर ट्रॉली को उठाओ। चलो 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 चलो, अपने बाकेट से। चलो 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 चलो। ओ नो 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 नो, अरे बाप रे, तुमने ये क्या कर दिया? पहले सीधे कर रहे थे, दोबारा से उल्टा कर दिया। चलो सीधे करो। चलो चलो चलो, हमारी मदद करो। चलो चलो। ओ नो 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 गाइस, ये क्या हो रहा है? चलो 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 चलो। वाह, बहुत बढ़िया। थैंक यू मदद के लिए क्रेन, थैंक यू। ये देखो गाइस, ये तो हमारी ट्रैक्टर ट्रॉली सीधी हो गई है। चलो हम अब अपनी ट्रैक्टर ट्रॉली को यहाँ से लेकर जाते हैं रोड पर। चलो चलो, चलते रहो चलते रहो चलते रहो। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। ये देखो क्रेन यहाँ पर खड़ी है। अभी तो हमें मदद के लिए इसकी मदद करनी होगी। ये देखो, ये तो एक ट्रैक्टर है। चलो क्रेन, हमारी मदद करो। वेरी नाइस। ये देखो गाइस, क्रेन तो यहाँ पर पहुँच गया है हमारी मदद के लिए। चलो क्रेन, इसकी मदद करो। चलो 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 चलो, जल्दी करो जल्दी करो। वाह, बहुत बढ़िया, शाबाश। ये देखो गाइस, इसने बहुत ही आराम से सीधा कर दिया ट्रैक्टर को। चलो क्रेन, अब तुम यहाँ से जा सकते हो। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। गाइस, क्रेन तो चली गई। अब ट्रैक्टर को रोड में चलो, चलते रहो चलते रहो चलते रहो। अरे बाप रे, कहाँ पर जा रहे हो? सीधे हो जाओ, चलते रहो। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। अरे काओ, तुम परेशान ना हो, तुम्हारी बारी आ गई है। चलो डंपर रोड पर। ओ नो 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 गाइस, ये क्या हो रहा है? ये तो अपनी बॉडी को उठा रहे हैं। चलो चलो चलो। वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो, अब रोड पर चलते रहो चलते रहो। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया हो गया। ये देखो गाइस, क्रेन तो यहाँ पर आ पहुंची। थैंक यू क्रेन, मदद के लिए। वेरी नाइस। ये देखो गाइस, यहाँ पर तो एक ऑयल टैंकर है मिनी। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? चलो यहाँ से चले जाओ। वेरी नाइस, चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो। बहुत बढ़िया। अरे बाप रे, ये देखो गाइस, ओ नो, यहाँ पर तो चक्के नजर आ रहे हैं। ये देखो, ये तो तीन तीन चक्के हैं। चलो
क्रेन तो हमारे पास ही है, ये देखो। चलो क्रेन आप गुदाई करो, चलो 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 चलो। ओ वाह, ये देखो गाइस, क्रेन ने ये क्या निकाल दिया। वाह, ये तो बहुत बढ़िया ऑयल टैंकर है। ऑयल टैंकर, तुम यहाँ क्या कर रहे थे? तुम्हें किसने मिट्टी में फंसा दिया था? चलो बाहर, चलो चलो, चलते रहो, बहुत बढ़िया। अरे बाप रे, हेलीकॉप्टर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ये ना हो कि क्रेन तुम्हें चोट लगा दे। चलो तुम इससे पहले उड़ जाओ। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया गाइस, ये तो यहाँ पर लैंड कर गया। अरे बाप रे, इतने ज्यादा जंगली जानवर, तुमने जेब्रा को घेरा हुआ है, ये क्या हो रहा है गाइस? ये तो नहीं हो सकता। ओ नो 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 नो। अरे बाप रे, हमें तो मदद के लिए किसी चीज की जरूरत होगी। ओ वाह, ये देखो, ये तो हल्क हमारे पास हाजिर हो गया मदद के लिए। चलो हल्क, इनकी पिटाई तो करोगे? चलो अच्छे तरीके से इनकी पिटाई करो, चलो चलो। उष्मा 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 उष्मा, वाह बहुत बढ़िया। चलो अब इस चीते को मारो। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो अब इस वाले चीते को उष्मा उष्मा उष्मा, वाह बहुत बढ़िया हो गया। अब ये एक शेर रह गया, चलो इसको भी पिटाई करो। उष्मा उष्मा, वाह बहुत बढ़िया हो गया। थैंक यू हल्क मदद के लिए। अब तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ ताकि कोई और शिकारी यहाँ पर आ ना जाए। ये देखो गाइस, हल्क ने तो बहुत से जंगली जानवरों को मार दिया है। चलो अब हम इनको किसी चीज में लेकर जाएंगे। ये देखो गाइस, डंपर हमारे पास आ गया। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया डंपर है। गाइस जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। चलो इनको रखते हैं डंपर में ऐसे। अब इसकी बारी, चलो चलो तुम भी जाओ। अरे नो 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 नो, इसको तो नहीं लेकर जाना क्योंकि ये तो फंसा हुआ था इन जानवरों के जाल में। चलो जानवर, तुमको यहाँ पर रखते हैं। वेरी नाइस। अरे बाबरे, तुम कहाँ पर गिर पड़े? चलो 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 चलो। ये देखो, वाह ये तो बहुत बढ़िया हो गया। चलो डंपर वाले, इनको लेकर जाओ, जंगल में जाते रहो जाते रहो। वाह।